Hello students, good morning. In today's session, we are continuing with Kingdom Mycota. Yesterday we have taken the characters of Kingdom Mycota, right? So many characters we have seen. In Kingdom Mycota, the cell wall is made of chitin, which is a type of polysaccharide, right? And the stored food material of fungi is glycogen. And all the fungal filaments, single individual fungal filament is called hyphae, and the masses of hyphae is called mycelium, right? So in today's class we are continuing with the characters and the reproduction in fungi, how they reproduces. Yesterday's class we have seen, with the exception of yeast, remaining all fungi are multicellular, right? Only exception is yeast, remaining all are filamentous fungi. Yeast is unicellular fungi. And most of the fungi, they are uninucleated, and some of the fungi, they are multinucleated. And for multinucleated condition, we use the term cenocytic. We use the term cenocytic for multinucleated condition. This is the term cenocytic, multinucleated condition. And they are having what? Septae or cross walls. Septa is present or cross wall is present in them. If they are uninucleated, they are having septa or cross wall. If they are multinucleated, that means they are not having septa, they are aseptate fungi. Cell wall of fungi are composed of chitin. Chitin, ye bhi ek important word hai. Most fungi are heterotrophic. Most fungi are heterotrophic. फिर heterotrophic में type आता है saprophytic and parasitic. Saprophytes means which are growing on dead and decaying matter. Dead matter पे जो grow हो रहे हैं fungus, उनको आप saprophyte बोलिए. और जो fungus growing upon living plants and animals, which grow upon living plants and animal, they are called parasite. Some of the fungi grow in association with algae. Some of fungi grow in association with algae, they are called lichens. Kya bolenge unko? Lichens. Algae plus fungi equal to lichens. And some of the fungi grow in association with the roots of higher plants, that is called mycorrhiza. What is mycorrhiza? If fungus is growing upon the roots of higher plant, we use the term mycorrhiza. Reproduction in fungi can take place by vegetative means. Fungi mein reproduction vegetatively ho sakta hai, asexually ho sakta hai, and sexually bhi ho sakta hai. Fungi reproduces by three methods: vegetative reproduction, asexual reproduction, and sexual reproduction. Here question is, how vegetative reproduction occur? Vegetative reproduction occur by means of fragmentation, fission, budding. Fragmentation means the fungal filament break down into smaller and smaller segments, and each segment develop into new individual, that is called fragmentation. Fission, fission matlab splitting of one parental cell into two. Splitting of one parental cell into two, that is called fission. Budding means if there is an outgrowth from the parent body, we call it budding. Correct? That means vegetative reproduction occur by means of fragmentation, fission, and budding. Asexual reproduction occur by spores. Three type of asexual spores are given here: conidia, sporangiospore, and zoospore. CSZ you can remember. Conidia मैं लिख के देता हूँ नोट्स में. फिर सेक्शुअल रिप्रोडक्शन ऑकर बाई मीन्स ऑफ थ्री टाइप ऑफ स्पोर्स: ऊस्पोर, अस्कोस्पोर एंड बेसिडियोस्पोर्स. दैट मीन्स ए सेक्शुअल स्पोर्स अलग हैं, सेक्शुअल स्पोर्स अलग हैं. ए सेक्शुअल स्पोर्स होते हैं कोनीडिया. ए सेक्शुअल स्पोर्स होते हैं कोनीडिया, फिर जूस्पोर्स, फिर स्पोरांजियोस्पोर. सेक्शुअल स्पोर थ्री टाइप के: ए बी ओ, अस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर और ऊस्पोर. थ्री टाइप के होते हैं सेक्शुअल स्पोर्स.
पहले कैरेक्टर्स देख लेंगे वन बाय वन ऑल. नाउ हियर सी, वेरियस स्पोर्स आर प्रोड्यूस्ड, वेरियस स्पोर्स आर प्रोड्यूस्ड इन डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर कॉल्ड फ्रूटिंग बॉडीज. वेयर स्पोर्स आर प्रोड्यूस्ड स्टूडेंट्स? स्पोर्स आर प्रोड्यूस इनसाइड द फ्रूटिंग बॉडीज. स्पोर बन रहे हैं फ्रूटिंग बॉडी के अंदर. रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड फ्रूटिंग बॉडीज. एंड सेक्शुअल साइकिल इन्वॉल्व द फॉलोइंग थ्री स्टेप्स. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन आकर इन थ्री स्टेप्स. व्हाट आर द थ्री स्टेप्स? प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी एंड मियोसिस. प्लाज्मोगैमी मतलब क्या है? टू फंगल फिलामेंट फ्यूज. टू फंगल फिलामेंट फ्यूजेस, दैट इज प्लाज्मोगैमी. फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म बिटवीन द टू मोटाइल और नॉन मोटाइल गैमेट्स. मतलब क्या है ना, टू फंगाई के फिलामेंट फ्यूज हो जाते हैं. होल फिलामेंट्स आर फ्यूज, दैट इज कॉल्ड प्लाज्मोगैमी. फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म, राइट? बिकॉज हियर सेक्शुअल रिप्रोडक्शन मीन्स व्हाट हैपेंस? वन फंगाई एक्टिंग एज मेल, अनदर फंगाई एक्टिंग एज फीमेल. दोनों फिलामेंट कंप्लीटली फ्यूज हो जाते हैं. देयर साइटोप्लाज्म ऑल्सो फ्यूजेस. दैट प्रोसेस इज कॉल्ड प्लाज्मोगैमी. आफ्टर प्लाज्मोगैमी क्या होगा? न्यूक्लियस फ्यूज होंगे. न्यूक्लियस फ्यूज हुए तो क्या वर्ड यूज करना है? कैरियोगैमी. फ्यूजन ऑफ टू न्यूक्लियस इज कॉल्ड कैरियोगैमी. और मियोसिस, बाद में फिर मियोसिस होगा जाइगोट में. मियोसिस ऑकर इन जाइगोट. सो दैट मीन्स फर्स्ट प्लाज्मोगैमी, साइटोप्लाज्म फ्यूज हुआ, प्रोटोप्लाज्म फ्यूज होगा तो बोलेंगे प्लाज्मोगैमी. फिर उनके न्यूक्लियस फ्यूज होंगे तो कैरियोगैमी. डायग्रामेटिकली देखेंगे इनको, आप जस्ट रुकिए. नेक्स्ट, हाइफे ऑफ कंपैटिबल मेटिंग टाइप. कंपैटिबल मेटिंग टाइप मीन्स वन एक्टिंग एज मेल, अनदर एक्टिंग एज फीमेल. इसको बोलेंगे कंपैटिबल मैचिंग टाइप. कम टुगेदर एंड फ्यूज. इन सम फंगाई फ्यूजन ऑफ टू हैप्लॉइड सेल इमीडिएटली रिजल्ट इन डिप्लॉइड सेल्स. ठीक है, जब टू हैप्लॉइड फंगाई फ्यूज होते हैं तो डिप्लॉइड बनेगा. हाउएवर इन सम फंगाई अस्कोमाइसिटीज एंड बेसिडियोमाइसिटीज. सो फंगाई के फोर ग्रुप्स होते हैं स्टूडेंट्स, फाइकोमाइसिटीज, अस्कोमाइसिटीज, बेसिडियो एंड डिट्रोमाइसिटीज. यहां पे बताया जा रहा है इन अस्कोमाइसिटीज एंड बेसिडियोमाइसिटीज देर इज एन इंटरवेनिंग डाइकैरियोटिक स्टेज. एक डाइकैरियोटिक स्टेज आएगा. डाइकैरियोटिक, डाई मीन्स टू न्यूक्लियाई पर सेल. टू न्यूक्लियाई पर सेल क्या बोलेंगे? टू न्यूक्लियाई पर सेल इज कॉल्ड डाइकैरियोटिक फेज. डाइकैरियोटिक फेज बोलेंगे. एन प्लस एन बोल रहे हैं वो कंडीशन को. पर सेल टू न्यूक्लियस तो क्या बोले? डाइकैरियोटिक. एन प्लस एन, वन न्यूक्लियस को इंडिकेट करने के लिए एन और एक न्यूक्लियस को इंडिकेट करने के लिए एन. सच्चे कंडीशन, ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं डाइकैरियन. डाइकैरियन का मतलब क्या है? पर सेल टू न्यूक्लियस. डाइकैरियोफेज, डाइकैरियोफेज ऑफ फंगस. लेटर द पैरेंटल न्यूक्लियस फ्यूज, बाद में न्यूक्लियस फ्यूज हो जाते हैं एंड सेल बिकम डिप्लॉयड. ठीक है, यहां पर हम डायग्राम देख सकते हैं फंगस के. फंगस के डायग्राम है ऑन द ब्रेड सरफेस, है ना, स्पॉइल्ड ब्रेड है, फूड है, उस पर ग्रो हो रहे हैं. सो मेनी फिलामेंट्स यू कैन सी हियर. द मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम. व्हाट इज माइसीलियम? फंगल बॉडी को बोल रहे हैं माइसीलियम. डिपेंडिंग ऑन द मॉर्फोलॉजी दैट मीन्स एक्सटर्नल अपियरेंस ऑफ माइसीलियम, मोड ऑफ स्पोर फॉर्मेशन, कैसे स्पोर्स बन रहे हैं, एंड फ्रूटिंग बॉडीज फॉर्म द बेसिस ऑफ डिविजन ऑफ किंगडम इन टू वेरियस क्लासेस. अब यहां तक के जो भी पॉइंट्स हैं इसको हम नोट कर लेंगे.
इन बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन किंगडम माइकोटा कंटिन्यू कर रहे हैं हम. एंड हियर फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस रिप्रोडक्शन इन फंगाई. रिप्रोडक्शन इन फंगाई so we can write here three types of reproduction in fungi. Three types of reproduction in fungi. Number one, vegetative reproduction, asexual reproduction and sexual reproduction. Vegetative reproduction occurs by means of Vegetative reproduction occurs by means of three methods. Three methods of vegetative reproduction. एक होगा fragmentation, fission, budding. Three methods of vegetative reproduction. Fragmentation एक हो गया where parent body break down into smaller fragments. ओके फंगस का जो फिलामेंट है दैट विल ब्रेक डाउन इनटू स्मॉलर एंड स्मॉलर फ्रैगमेंटेशन. फिशिंग का मतलब क्या है? स्प्लिटिंग. इफ वन पेरेंट बॉडी स्प्लिट इनटू टू दैट इज फिशन. एंड बडिंग का मतलब क्या है? आउटग्रोथ फ्रॉम द पेरेंट बॉडी दैट इज बडिंग. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑकर बाय मीन्स ऑफ स्पोर्स और वो स्पोर्स CSZ बताया गया है ट्रिक के साथ. CSZ व्हाट इज CSZ? कोनिडिया वन, स्पोरेंजियोस्पोर सेकेंड, स्पोरेंजियोस्पोर सेकेंड, ज़ूस्पोर्स थर्ड. एसेक्सुअल स्पोर्स आर थ्री टाइप, कोनिडिया, स्पोरेंजियोस्पोर, ज़ूस्पोर. Sexual spores are three type again. Sexual spores are three type. A, B, O. Ascospores. Basidiospores. Basidiospores. And oospores. Sexual spores three type hain. A, B, O bol rahe hain ko. Ascospores, basidiospores, oospore. Three methods se ho raha hai. Sexual spores. Vegetative reproduction three methods. Asexual reproduction CSZ spores. Sexual spores three type. Asco, basidio and oospore. Very important question banega statement. Which of the following is sexual spore in fungi? Which of the following is asexual spore in fungi? Note kariye acche se. चलिए अब आगे बढ़ते हैं. द नेक्स्ट वन, डिपेंडिंग ऑन मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम morphology of mycelium, comma type of spores, comma nature of fruiting body. फ्रूटिंग बॉडी किसको बोलेंगे? रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर, नेचर ऑफ रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर. सो डिपेंडिंग ऑन मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम, माइसीलियम कैसा है और स्पोर कैसे हैं उसके और फ्रूटिंग स्ट्रक्चर कैसा है, फ्रूटिंग बॉडी स्ट्रक्चर, यू कैन से फ्रूटिंग बॉडी किसको बोलेंगे? रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर विच मेक स्पोर्स.
What is fruiting body? Reproductive structure which make spores. जो spore बना रहे हैं. Those are called fruiting body. ठीक है. Depending on morphology of mycelium, mycelium कैसा है, fungus की body कैसी है, spore कितने type के हैं, fruiting body कैसा है, depending on that, fungi classified into four classes. Classified into four classes. Fungi के four classes हैं. We are going to discuss those four classes, characters and their examples one by one. Depending on number one, morphology of mycelium, that means fungal body कैसा है. Then type of spore, how, what type of spore, conidia, sporangiospore, zoospore, your fruiting body. Depending on this, fungi classified into four classes. चलिए कौन कौन से हैं four classes. Fungi divided into four classes. Number one class, ये रहा fungi. And it is divided into four classes. जो पहली क्लास है यहां पर फाइकोमाइसिटीज बोल रहे हैं उसको. फाइकोमाइसिटीज सेकेंड क्लास. अस्कोमाइसिटीज, अस्कोमाइसिटीज एंड देन बेसिडियोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज and deuteromycetes. So depending on the nature of mycelium, mycelium kaisa hai, spores kaise hai, depending on that fungi divided into four groups. Phycomycetes, ascomycetes, deuteromycetes. Phycomycetes mein, theek hai, phycomycetes mein yahan par aa raha hai, dekhiye rhizopus, ब्रेड माउल्ड बोलते हैं, ब्रेड माउल्ड, ब्रेड पे ग्रो होने वाली फंगस, राइजोपस, ब्रेड माउल्ड, ब्रेड माउल्ड, राइजोपस, अल्ब्यूगो एंड म्यूकर. दीज आर द थ्री एग्जाम्पल ऑफ फाइकोमाइसिटिस. अल्ब्यूगो इट कॉजेस वाइट रस्ट डिसीज, वाइट रस्ट डिसीज, ये अल्ब्यूगो का हो गया व्हाइट रस्ट डिसीज. और म्यूकर को बोलते हैं ब्लैक फंगस, ब्लैक फंगस. ठीक है. डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ माइसिलियम दे आर कॉल्ड सो राइजोपस, राइजोपस को बोल रहे हैं ब्रेड माउल्ड बिकॉज इट इज कॉमनली ग्रोइंग फंगस ऑन ब्रेड सरफेस. और अल्ब्यूगो को बोल रहे हैं व्हाइट रस्ट डिसीज कॉज कर रहा है, व्हाइट, व्हाइट रस्ट, व्हाइट स्पॉट्स बन जाते हैं लीफ के ऊपर, व्हाइट स्पॉट्स. म्यूकर को बोल रहे हैं ब्लैक फंगस. अस्कोमाइसिटीज के जो एग्जाम्पल हैं, न्यूरोस्पोरा है. न्यूरोस्पोरा इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फंगस इन बायोकेमिकल एंड जेनेटिक रिसर्च, इंपॉर्टेंट इन बायोकेमिकल, बायोकेमिकल एंड जेनेटिक रिसर्च में यूज कर रहे हैं, बायोकेमिकल एंड जेनेटिक रिसर्च में यूज कर रहे हैं. नेम द फंगस विच इज इंपॉर्टेंट इन जेनेटिक रिसर्च और बायोकेमिकल रिसर्च. योर आंसर शुड बी न्यूरोस्पोरा, न्यूरोस्पोरा, देन एस्परजिलस, एस्परजिलस है, क्लैविसेप्स है, न्यूरोस्पोरा, एस्परजिलस, क्लैविसेप्स. ठीक है. देन मॉरल्स, मॉरल्स, ट्रफल्स, ईस्ट एंड पेंसिलियम, एंड पेंसिलियम. ओके, रिमेंबर स्टूडेंट्स,
अस्कोमाइसिटीज में टोटल मैं आपको कितने एग्जांपल दे रहा हूं, 7 एग्जांपल्स हैं अस्कोमाइसिटीज के। न्यूरोस्पोरा बोल के फंगस है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन बायोकेमिकल एंड जेनेटिक रिसर्च। एस्परजिल्लस ये भी एक फंगस है, कॉमनली कॉल्ड लेबोरेटरी वीड। क्या बोलेंगे इसको, लेबोरेटरी वीड बोल रहे हैं। वीड मतलब ये हर जगह ग्रो होने वाला फंगस है, वीड मींस अनवांटेड ग्रोइंग एवरीवेयर। क्लेविसेप्स फंगस से एक ड्रग निकालते हैं, व्हाट इज द ड्रग आइसोलेटेड फ्रॉम क्लेविसेप्स, LSD ड्रग इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम क्लेविसेप्स एंड दिस LSD ड्रग कॉजेस हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन करता है ये, ठीक है। देन मॉरल्स एंड ट्रफल्स दे आर इडिबल फंगाई, दे आर नोन फॉर देयर डेलिकेसी, डेलिकेसी के लिए जाने जाते हैं, बहुत ही डेलिकेसी मतलब इडिबल फंगाई, इडिबल फंगाई, ओके। देन ईस्ट इज द यूनिसेलुलर फंगाई, ईस्ट इज यूनिसेलुलर फंगाई। पेंसिलियम इज यूज फॉर ऑब्टेनिंग ड्रग, पेंसिलिन ड्रग, ओके। नोट करिए एग्जाम्पल्स, ओके स्टूडेंट्स, दीज आर फाइकोमाइसिटीज, अस्कोमाइसिटीज एग्जाम्पल्स, राइट। नाउ कमिंग टू द बेसिडियोमाइसिटीज एग्जाम्पल, बेसिडियोमाइसिटीज एग्जाम्पल इंक्लूड यूस्टिलागो, पक्षीनिया, अगैरिकस। यूस्टिलागो इज स्मट फंगाई, इट causes smut डिसीज कॉज करता है ये, पाउडर लाइक पाउडर, ब्लैक पाउडर लाइक स्ट्रक्चर ऑन द लीफ सरफेस। एंड पक्षिनिया इज कॉल्ड रस्ट फंगई, कॉमनली कॉल्ड रस्ट फंगई, पक्षिनिया इज रस्ट फंगई। अगैरिकस इज इडिबल मशरूम, जो खाए जाते हैं मशरूम, अगैरिकस इडिबल मशरूम है। एंड ड्यूट्रोमाइसिटीज एग्जाम्पल इंक्लूड, ड्यूट्रोमाइसिटीज के जो एग्जाम्पल हैं, कोलाटोट्राइकम, अल्टरनेरिया, ट्राइकोडर्मा। सो स्टूडेंट, फंगाई इज क्लासिफाइड इनटू हाउ मेनी क्लासेस, 4 क्लासेस, फाइकोमाइसिटीज, अस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज एंड वन मोर ड्यूटेरोमाइसिटीज। लाइक दिस फंगाई इज क्लासिफाइड इनटू 4 क्लासेस। फाइकोमाइसिटीज के 3 एग्जांपल्स हैं, राइजोपस अल्ब्यूगो म्यूकर को क्या बोल रहे हैं हम, दीज आर फाइकोमाइसिटीज मेंबर, राइजोपस अल्ब्यूगो म्यूकर। और अस्कोमाइसिटीज के एग्जाम्पल न्यूरोस्पोरा एक, विच इज इंपॉर्टेंट इन बायोकेमिकल एंड जेनेटिक रिसर्च। एस्परजिल्लस जो लेबोरेटरी वीड है, ग्रोइंग इन एवरी लेबोरेटरी अपारेटस। क्लेविसेप्स जो है ना, LSD प्रोड्यूस कर रहा है, व्हाट इज LSD, लाइसर्जिक एसिड डाइइथाइलामाइड, लाइसर्जिक एसिड लिख के दे दो, LSD का फुल फॉर्म लाइसर्जिक एसिड डाइइथाइलामाइड। इट इज प्रोड्यूस्ड बाय क्लेविसेप्स एंड इट कॉजेस व्हाट, इट कॉजेस हेलुसिनेशन, इट कॉजेस हेलुसिनेशन। व्हाट इज हेलुसिनेशन, ड्रीमी स्टेट, ड्रीमी स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस,
मतलब चलते फिरते हैं ना, वो ड्रीमिंग में रहते हैं, डे ड्रीमिंग में, राइट, दैट इज कॉल्ड हेलुसिनेशन. लाइसर्जिक एसिड डाइथाइलामाइड कॉजेस हेलुसिनेशन एंड दिस इज LSD इज प्रोड्यूस्ड बाय ए फंगस. व्हाट इज द नेम ऑफ फंगस? व्हाट इज द नेम ऑफ फंगस? क्लैविसेप्स प्रोड्यूसेस LSD. वेयर एज पेनिसिलियम, जो हम लिखे ना पेनिसिलियम, पेनिसिलियम गिव्स एंटीबायोटिक. फ्रॉम पेनिसिलियम एंटीबायोटिक पेनिसिलिन इज एक्सट्रैक्टेड. फ्रॉम पेनिसिलियम पेनिसिलिन इज एक्सट्रैक्टेड. पेनिसिलियम फंगस से पेनिसिलिन एंटीबायोटिक निकालते हैं. ठीक है, और क्या है देखो यहां पर जानने के लिए इंपॉर्टेंट वन, ईस्ट का साइंटिफिक नेम भी याद रखिए. एग्जाम में ईस्ट का साइंटिफिक नेम के साथ भी दिया सकता है क्वेश्चन. सैक्रोमाइसिस, सैक्रोमाइसिस सर्वेसिया, ये इसका साइंटिफिक नेम है, सैक्रोमाइसिस सर्वेसिया. एंड दिस इज सैक्रोमाइसिस सर्वेसिया, इट इज यूज फॉर मेकिंग ब्रेड, इट इज यूज फॉर मेकिंग ब्रेड एंड बियर. ब्रेड और बियर बनाने के लिए यूज कर रहे हैं ईस्ट. ओके, एंड अभी मैं आज के क्लास में जो लिखा ना पक्षीनिया, पक्षीनिया कॉजेस वीट रस्ट डिसीज, वीट रस्ट डिसीज बोल रहे हैं. वेरी केयरफुल होना चाहिए आप. वीट रस्ट अगर एग्जाम में पूछ ले तो पक्षीनिया आंसर है, पक्षीनिया. एक और फंगस होता है अल्ब्यूगो बोल के. व्हाट इज द नेम? अल्ब्यूगो. अल्ब्यूगो कॉजेस व्हाइट रस्ट डिसीज, व्हाइट रस्ट डिसीज इन मस्टर्ड प्लांट, इन मस्टर्ड प्लांट. जो व्हाइट रस्ट डिसीज है वो अल्ब्यूगो से कॉज हो रहा है. व्हाइट रस्ट डिसीज कॉज बाय अल्ब्यूगो एंड पक्षीनिया कॉजेस वीट रस्ट डिसीज. अल्ब्यूगो कॉजेस व्हाइट रस्ट, ये व्हाइट रस्ट, ये वीट रस्ट. पढ़ने में भी गलती हो सकती है, केयरफुल. वेरी कंफ्यूजिंग एंड वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम. नोट कर लीजिए दोनों. Noted. Next, अभी हम जो है कैरेक्टर्स देखेंगे फाइकोमाइसिटीज के. कैरेक्टर यहाँ पे बता रहे, देखिए दिस इज द डायग्राम ऑफ मशरूम, मशरूम एडिबल फंगाई जो बोला था मैं आपको, अगैरिकस मशरूम है ये. जो इंपॉर्टेंट लाइंस हैं जरा देखिए, वर्ड्स आप NCERT में मार्क आउट कर सकते हैं. फाइकोमाइसिटीज फर्स्ट ग्रुप जा रहे हैं हम. फाइकोमाइसिटीज ग्रो इन एक्वाटिक हैबिटेट्स. वाटर में ग्रो होने वाले फंगस कौन से हैं? एक्वाटिक हैबिटेट्स में ग्रो होने वाले फंगस फाइकोमाइसिटीज हैं. एंड डीकेइंग वुड, डीकेइंग वुड के ऊपर भी ग्रो हो रहे हैं. माइसीलियम इज एसेप्टेट एंड सीनोसाइटिक, दैट मीन्स माइसीलियम इज नॉट हैविंग एनी क्रॉस वॉल इन फाइकोमाइसिटीज. ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस बाई जूस्पोर एंड अप्लानोस्पोर. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन जूस्पोर एंड अप्लानोस्पोर? जू स्पोर्स आर दी मोटाइल स्पोर्स. जो स्पोर मोटाइल हैं उनको जू स्पोर बोलो, और जो स्पोर नॉन मोटाइल हैं दोज आर कॉल्ड अप्लानोस्पोर्स. दीज स्पोर्स आर प्रोड्यूस एंडोजीनसली. एंडोजीनसली मीन्स विद इन, इन साइड स्पोरेंजियम. ए जू स्पोर इज फॉर्म बाय फ्यूजन ऑफ टू गैमेट्स, जाइगोस्पोर
जाइगोस्पोर वर्सेस जूस्पोर, दो अलग अलग चीजें हैं। देखिए जूस्पोर्स आर द मोटाइल स्पोर्स एंड जाइगोस्पोर इज फॉर्म बाय फ्यूजन ऑफ टू गैमेट्स, जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा दो गैमेट फ्यूज हो जाएंगे तो जाइगोस्पोर बनेगा। दीज गैमेट्स आर आइसोगैमस, आइसो मीन सिमिलर गैमेट्स, मेल एंड फीमेल गैमेट सिमिलर गैमेट्स इन साइज शेप, और डिसिमिलर, अगर डिसिमिलर रहेंगे तो अनआइसोगैमस, सिमिलर रहेंगे तो आइसोगैमस। सिमिलर इफ बोथ मेल एंड फीमेल गैमेट्स आर सिमिलर इन साइज शेप मोटिलिटी देन इट इज कॉल्ड आइसोगैमस, डिसिमिलर रहेंगे तो अनआइसोगैमस, और ऊगैमस भी हो सकता है। ऊगैमस में क्या है, मेल गैमेट इज मोटाइल, फीमेल गैमेट इज नॉन मोटाइल। ऊगैमस में मेल गैमेट मोटाइल, फीमेल गैमेट नॉन मोटाइल। नेक्स्ट अस्कोमाइसिटिस में जा रहे हैं। अस्कोमाइसिटिस कॉमनली कॉल्ड एज सैक फंगाई, सैक, सैक का मतलब बैग, दे आर हैविंग ए बैग लाइक स्ट्रक्चर इन विच दे प्रोड्यूसेस अस्कोस्पोर्स, इन विच दे प्रोड्यूसेस अस्कोस्पोर्स। अस्कोमाइसिटिस मेंबर प्रोड्यूसेस अस्कोस्पोर्स इन ए बैग लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड अस्कस, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है इनके पास अस्कस, इन विच दे प्रोड्यूसेस स्पोर्स एंड इंक्लूड एग्जाम्पल लाइक ईस्ट, एग्जाम्पल तो मैं पूरे दे दिया हूं। कॉप्रोफिलस भी हो सकते हैं, कॉप्रोफिलस, कॉप्रोफिलस मीन्स द फंगाई विच ग्रो ऑन डंग, एनिमल वेस्ट के ऊपर ग्रो होने वाले डंग। माइसिलियम ब्रांच है सेप्टेट है, माइसिलियम ब्रांच है सेप्टेट है। एसेक्सुअल स्पोर मैं लिख के दिया हूं कोनिडिया CSZ, कोनिडिया स्पोरांजियोस्पोर्स एंड जूस्पोर, यहां पर अस्कोमाइसिटिस में कोनिडिया बन रहे हैं, कोनिडिया। एक्सोजीनसली, कोनिडिया आर प्रोड्यूस एक्सोजीनसली आउटसाइड द बॉडी ऑन द स्ट्रक्चर कॉल्ड कोनिडियोफोर। कोनिडिया आर प्रोड्यूस्ड ऑन ब्रश लाइक स्ट्रक्चर, ब्रांच्ड ब्रश लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड कोनिडियोफोर्स। कोनिडिया ऑन जर्मिनेशन प्रोड्यूसेस माइसिलियम, और इनके जो सेक्सुअल स्पोर्स हैं, अब तक एसेक्सुअल स्पोर की बात हो रही थी, कोनिडिया आर एसेक्सुअल स्पोर, सेक्सुअल स्पोर को हम क्या बोल रहे हैं अस्कोस्पोर। अस्कोस्पोर आर प्रोड्यूस एंडोजीनसली, अस्कोस्पोर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं एंडोजीनसली इन ए सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड असाई। असाई इज प्लूरल वर्ड, अस्कस इज सिंगुलर वर्ड। बैग लाइक स्ट्रक्चर को नाम क्या देना है अस्कोस्पोर, ठीक है। और व्हाट आर द एडिबल फंगाई कमिंग अंडर अस्कोमाइसिटिस ग्रुप, दैट क्वेश्चन कैन बी फ्रेम। मॉरल्स एंड ट्रफल, रिमेंबर मॉरल्स एंड ट्रफल आर द फंगाई बिलोंगिंग टू दिस अस्कोमाइसिटिस ग्रुप एंड दे आर नोन फॉर देयर डेलिकेसी, एडिबल एंड डेलिकेसी, नोट कर लेना ये पॉइंट्स। अब आए बैसिडियोमाइसिटिस में, बैसिडियोमाइसिटिस कॉमनली कॉल्ड क्लब फंगाई, क्लब फंगाई बोल रहे हैं। और बैसिडियोमाइसिटिस में भी क्या होता है ना, ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम होता है, ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम, बट इन बैसिडियोमाइसिटिस नो सेक्स ऑर्गन, सेक्स ऑर्गन्स आर एब्सेंट इन बैसिडियोमाइसिटिस। यहां पे हम अंडरलाइन कर सकते हैं कुछ, यहां पे मशरूम आ रहा है, ब्रैकेट फंगाई, पफ बॉल्स कॉमन नेम इनके। व्हाट आर द कॉमन नेम ऑफ बैसिडियोमाइसिटिस, दे इंक्लूड मशरूम, पफ बॉल्स, ब्रैकेट फंगाई, और इनका माइसिलियम कैसा है, ब्रांच एंड सेप्टेट, ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम है, ठीक है। सेक्स ऑर्गन बिल्कुल एब्सेंट है, देखिए सेक्स ऑर्गन्स आर एब्सेंट इन बैसिडियोमाइसिटिस, बट प्लाज्मोगैमी इज ब्रॉड बाय फ्यूजन ऑफ, प्लाज्मोगैमी इज ब्रॉड बाय फ्यूजन ऑफ टू वेजिटेटिव और सोमैटिक सेल्स, द रिजल्टेंट स्ट्रक्चर इज डाइकैरियोटिक, डाइकैरियोटिक, डाइकैरियोटिक मतलब पर सेल टू न्यूक्लियाई, पर सेल टू न्यूक्लियस, डाइकैरियोटिक, विच अल्टीमेटली गिव्स राइज टू बैसिडियम। यहां पर जो
क्लब शेप स्ट्रक्चर है उसका नाम है बेसिडियम। अस्कोमाइसिटीज में जो सैक लाइक स्ट्रक्चर था उसका नाम अस्कस। कैरियोगेमी एंड मियोसिस टेक्स प्लेस इन बेसिडियम फॉर्मिंग फोर बेसिडियोस्पोर। फोर बेसिडियोस्पोर अस्कोमाइसिटीज में अस्कोस्पोर, बेसिडियोमाइसिटीज में बेसिडियोस्पोर्स। सेक्सुअल स्पोर की अगर बात करें हम, एंड एग्जाम्पल तो मैं बता चुका हूं इनके, मशरूम है, यूस्टिलागो है, पक्षिनिया है। लास्ट वन मोर ग्रुप ऑफ द किंगडम माइकोटा, दैट इज ड्यूट्रोमाइसिटीज, कॉमनली कॉल्ड इम्परफेक्ट फंगाई। व्हाई दे आर कॉल्ड इम्परफेक्ट फंगाई? बिकॉज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज ऑब्सेंट। सेक्सुअल, इफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज ऑब्सेंट वी कॉल इट इम्परफेक्ट फंगाई। ये क्वेश्चन बनेगा, ड्यूट्रोमाइसिटीज को इम्परफेक्ट फंगाई क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑब्सेंट है इनमें, और इनमें सिर्फ ओनली एसेक्सुअल और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन आकर, ठीक है। एंड वेन एवर ए न्यू फंगस इज डिस्कवर्ड, जब भी कोई न्यू फंगस डिस्कवर होता है, इमीडिएटली इट इज कैप्ट इन ड्यूट्रोमाइसिटीज ग्रुप। इट इज कैप्ट इन ड्यूट्रोमाइसिटीज ग्रुप। एंड वेन सेक्सुअल फॉर्म ऑफ दिस फंगस डिस्कवर्ड, दे आर रिमूव्ड फ्रॉम दिस क्लास एंड मूव टू अनदर क्लास। मतलब क्या है, अगर आप कोई फंगस डिस्कवर करते हैं आज की डेट में, तो वो फंगस को पहले ड्यूट्रोमाइसिटीज में रखेंगे, ओके? बाद में वो फंगस में अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है बल्कि पता चला, देन इट इज मूव्ड फ्रॉम ड्यूट्रोमाइसिटीज टू अदर ग्रुप लाइक फाइको, अस्कोमाइसिटीज। इट इज ऑल्सो पॉसिबल दैट ए सेक्सुअल एंड वेजिटेटिव फेस हैज गिवन वन एंड हैज बीन गिवन वन नेम एंड प्लेस अंडर ड्यूट्रोमाइसिटीज। मतलब यहां पे बताया जा रहा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को वन नेम से ही कॉल करेंगे, दैट इज एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी बोल सकते हैं ड्यूट्रोमाइसिटीज में, एंड सेक्सुअल स्टेज अनदर, अनदर्स जो भी सेक्सुअल स्टेज है वो अनदर क्लास में चले जाना चाहिए, नॉट इन ड्यूट्रोमाइसिटीज, क्योंकि ड्यूट्रोमाइसिटीज में परफेक्ट स्टेज ऑब्सेंट है। व्हाट इज परफेक्ट स्टेज? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को परफेक्ट स्टेज बोल रहे हैं, ठीक है। माइसिलियम ब्रांच है, सेप्टेट है, ये तो पता चल गया आपको। एंड दीज फंगाई दे आर हेल्पिंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल फॉर डीकम्पोजिशन। डीकम्पोजिशन में हेल्प कर रहे हैं। डीकम्पोजिशन मतलब ब्रेकडाउन ऑफ डेड मैटर, जो भी डेड मैटर है, प्लांट मटेरियल है, एनिमल मटेरियल है, डेड मैटर को डीकम्पोजिशन में हेल्प करने वाले फंगाई ड्यूट्रोमाइसिटीज हैं। यू नो एग्जाम्पल, अल्टरनेरिया, कोलाटोट्राइकम, ट्राइकोडर्मा, ये फंगाई है। एग्जाम्पल भी लिख के दिया हूं। याद रखना है ओनली फाइकोमाइसिटीज आर हैविंग सीनोसाइटिक माइसिलियम, मल्टी न्यूक्लेटेड माइसिलियम, और बाकी में जितने भी देखे हम, अस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज, ड्यूट्रोमाइसिटीज, ये सब में क्या था? ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम था, ठीक है। अगर हम नोट करें यहां पे कुछ पॉइंट, फाइकोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज में एक्वाटिक फंगाई बोले हैं इसको, एक्वाटिक फंगाई, ओके। अस्कोमाइसिटीज को कॉमनली क्या बोले अपन? सैक फंगाई, बिकॉज दे प्रोड्यूसेस अस्कोस्पोर इन ए सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड अस्कस। और बेसिडियोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज को बोल रहे हैं हम क्लब फंगाई, क्लब फंगाई। ड्यूट्रोमाइसिटीज, ड्यूट्रोमाइसिटीज कॉमनली कॉल्ड फंगाई इम्परफेक्टाई, या फंगाई इम्परफेक्ट भी बोल सकते हैं, बिकॉज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज ऑब्सेंट इन देम, दैट्स वाई कॉल्ड इम्परफेक्ट फंगाई। यहां पर जो सैक लाइक स्ट्रक्चर है, दे हैव सैक लाइक स्ट्रक्चर, सैक लाइक स्ट्रक्चर, क्या नाम? अस्कस। और इसका प्लूरल फॉर्म क्या होगा? अस्साई, अस्साई इज प्लूरल फॉर्म। और बेसिडियोमाइसिटीज में क्या होता है? बेसिडियम होता है, दे हैव बेसिडियम,
बेसिडियम क्लब शेप स्ट्रक्चर होता है, क्लब शेप। अपॉन बेसिडियम हाउ मेनी स्पोर्स आर फॉर्म, फोर स्पोर्स आर फॉर्म। अपॉन बेसिडियम फोर स्पोर्स आर फॉर्म। अस्कोस्पोर्स आर एंडोजीनस, इनके जो अस्कोस्पोर्स हैं एंडोजीनस हैं, एंडोजीनस हैं। और बेसिडियोमाइसिटिस के जो स्पोर्स हैं एक्सोजीनस, एक्सोजीनस मतलब आउटसाइड, एक्सोजीनस स्पोर्स, एक्सोजीनस बेसिडियोस्पोर्स, बेसिडियोस्पोर्स। और डिट्रोमाइसिटिस को क्या बोला मैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट इन देम, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट। अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है तो डिट्रोमाइसिटिस बोलेंगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, नोट करिए पॉइंट्स। देन नेक्स्ट वन मोर, वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, फाइकोमाइसिटीज में माइसिलियम कैसा था, सीनोसाइटिक माइसिलियम, सीनोसाइटिक माइसिलियम बोले अस्कोम। फाइकोमाइसिटीज में कौन सा माइसिलियम है, सीनोसाइटिक माइसिलियम है। अस्को बेसिडियो एंड ड्यूटीरो, अस्को बेसिडियो ड्यूटीरो माइसिटीज में ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम है, ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम। वेयर इज ए सेप्टेट माइसिलियम, फाइकोमाइसिटीज में ए सेप्टेट माइसिलियम, फाइकोमाइसिटीज में ए सेप्टेट, ए सेप्टेट इज ऑल्सो कॉल्ड सीनोसाइटिक माइसिलियम। ए सेप्टेट माइसिलियम बोलो या सीनोसाइटिक माइसिलियम बोलो, अस्को बेसिडियो डिटीरोमाइसिटीज में ब्रांच एंड सेप्टेट माइसिलियम, तीनों के लिए पॉइंट कॉमन। ओके स्टूडेंट्स, इन टुडेज क्लास वी हैव कवर्ड दिस किंगडम माइकोटा, इन नेक्स्ट क्लास वी विल कंटिन्यू विथ सम कैरेक्टर्स ऑफ प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम, then we will take the topic virus in next class. Okay, we'll stop here. Thank you.